यूटैग क्या है? यूटैग एक गवर्नमेंट रजिस्टर्ड डिजिटल सर्विस प्रोवाइडर प्लेटफॉर्म है जो भारत के लोगों को सर्विसेज के साथ साथ डिजिटल स्किल्स सिखाता है और इन्हीं स्किल्स को सीख के आज पूरे भारत के लोग पर डे 200 से 5,000 रुपए कमा रहे हैं। ऑफिशियली ये प्लेटफॉर्म भारत के प्रधानमंत्री के आत्मनिर्भर भारत योजना के तहत बनाया गया है, जिससे भारत के युवाओं में बेरोजगारी की समस्या को दूर किया जा सके। भाई, इस प्लेटफॉर्म ने काफी सारे लोगों की जिंदगी बदल दी है।